Thank you, ma'am. Thank you, sir. I once again welcome our chief guest of honor, our senior officers, and the amazing audience here who are with us to witness the curtain raiser of Amrit Pics 2023. Now I would like to request Principal Miranda House, Professor Dr. Vijayalakshmi ma'am, to please come and felicitate the guest. To the Department of Post, which has joined us today for the Amrit Preksh, and to the University of Delhi Student Welfare Department, which has joined us in this particular program. We are indeed grateful for them to choose Miranda House for the curtain raiser. It's an amazing event, as you can all see, and the Amrit Preksh has been titled so appropriately. We are joined here by our chief guest, our very own Professor Rajni Abbi ma'am, who is the chairperson of the college, the proctor of the university, and alumni of Miranda House, and now the chairperson of the curtain raiser or Amrit Pics. I think we need a huge round of applause for this, because Miranda House has played a major role in that sense for this. Other than that, we have our guest of honor, Ms. Manju Kumar, who is the CPMG of the Delhi Circle. Ma'am, thank you for joining us here. We are indeed grateful to have you here. Ma'am, I know your CV will be read out, I'm sure, but she is a 1989 batch officer of Indian Postal Service, and she has worked in various capacities in Jammu and Kashmir and in Ladakh, and at present, she is posted as Chief Postmaster General of the Delhi Circle. She's also a University of Delhi product, and in that sense, she's a role model for all our girls here who want to join the civil services. Good afternoon. This afternoon is very special because we all are here for a very special cause, Amrit Pics 2023. This event, curtain raiser of DU chapter, will take place in this auditorium, within Miranda House space. And lot of Miranda House alumnus are already there in different capacities on the dais and off the dais. So we are really delighted to have this event in Miranda House. Friends, in the morning we had some competitive activities and exercises outside arts faculty, where we did some postcard writing competition also. 250 people wrote postcard, many of them were writing a postcard for the very first time in their life, the young children of undergraduate and postgraduate classes. This event is special because this is helping us recall our own memories, memories of my generation and memories of the people who are on dais, then when we used to write letters to our relatives. My morning, I was just sharing with Manjuji and telling her ki, my Buaji, who lives in Lucknow that time, चिट्ठी लिखते थे, चार दिन में पहुंचती थी और दसवें दिन आंसर आता था, पोस्ट कार्ड आता था. तो मंजू जी ने उसी टाइम पॉइंट आउट किया, चौथे दिन पहुंचती थी. सो इट मीन्स पोस्टल सर्विसेज वर सो रिलायबल दैट पीपल ऑफ ओल्ड डेज हु वर रिलाइंग ऑन कम्युनिकेशन मीन्स इधर ब्लू इनलैंड लेटर और द पोस्ट कार्ड विच वर वेरी इकोनॉमिक मोड ऑफ राइटिंग समथिंग एंड आस्किंग समथिंग. और उसी टाइम ये हैबिट था लोगों का, मेरी क्लासमेट्स का, मेरे कजन्स का, स्टैम्प कलेक्शन और कॉइन कलेक्शन. स्टैम्प कलेक्शन के थ्रू आप बाहर एग्जीबिशन में देखा होगा, लॉट ऑफ लर्निंग कैन टेक प्लेस. बहुत सारे एनिमल्स और बहुत सारी नेचुरल सीन्स और बहुत सारी ब्यूटीफुल प्लेसेस ऑफ द वर्ल्ड एंड डिफरेंट मैसेजेस अंडर दोज ब्यूटीफुल सिम्बल्स विच आर क्रिएटेड देयर. Acknowledgement of your creativity, acknowledgement of your achievement was used to done by postal department. और बड़े proudly मैं यहाँ share करता हूँ कि आप में से बहुत सारे लोगों को पता भी होगा कि University of Delhi के centenary year celebration में postal department ने DU के 100 years के लिए भी एक special stamp release किया था.
और वो पोस्टल स्टैम्प इज फॉर अस इज अ मैटर ऑफ प्राइड, क्योंकि उसके थ्रू जहाँ जहाँ पोस्ट कार्ड जाएगा, जहाँ लेटर जाएगा, जहाँ वो स्टैम्प जाएगी, वहाँ ये मैसेज भी जाएगा दैट यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली हैज़ कम्प्लीटेड इट्स 100 ईयर्स। तो ये जो एक्टिविटीज़ हैं, इसमें एक एक्टिविटी है कि अमृत पैक्स 2023 का जो एग्जीबिशन प्रगति मैदान में है, उसके लिए डिपार्टमेंट इज ऑर्गेनाइजिंग एजुकेशनल पिकनिक्स फॉर स्टूडेंट्स। मंच पर उपस्थित हमारे बीच आज की मुख्य अतिथि प्रॉक्टर दिल्ली यूनिवर्सिटी प्रोफेसर रजनी अभी, गेस्ट ऑफ ऑनर हमारे चीफ पोस्टमास्टर जनरल मंजू कुमार मैडम, गेस्ट ऑफ ऑनर डीन ऑफ स्टूडेंट वेलफेयर प्रोफेसर पंकज अरोरा, इस इंस्टीट्यूशन जहां हम हैं इनके प्रिंसिपल प्रोफेसर विजय लक्ष्मी नंदा मैडम, मैं आप सभी मंचासीन अतिथियों का डाक विभाग परिवार की ओर से बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन स्वागत करता हूं। मैं स्वागत करता हूं यहां इस हॉल में बैठे हमारे सभी गुरुजनों का यूनिवर्सिटी के, और जो युवा शक्ति यहां उपस्थित हैं उन सबों का भी मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं, और आप सबों को एक हार्दिक आमंत्रण देता हूं कि आज जो अमृत पैक्स 11 से 15 फरवरी 2023 में होने जा रहा है, जिसका कि आज कर्टन रेजर आपके इस कैंपस से करने का हमें आप लोगों विभाग को आप लोगों ने जो अपॉर्चुनिटी दिया है, उसमें आप सभी बड़ी मात्रा में आए, पांचों दिन आए, और इस जो फिलैटेलिक पिकनिक डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट देश को रिप्रेजेंट करते हुए मना रहा है उसको सफल बनाए, उसका लाभ लें, और हमारे जो पोस्टल वर्ल्ड है और पोस्टल वर्ल्ड के थ्रू जो जो स्टैम्प्स हैं, जिसको कि हम विंडो टू द वर्ल्ड भी बोलते हैं, उसका आनंद उठाएं। ऑल द डिग्निटरीज ऑन द डायस एंड ऑफ द डायस एंड डियर स्टूडेंट्स, बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आकर अमृत पैक्स में, और ये देखकर अच्छा लगा कि आप लोगों को भी स्टैम्प्स में और लेटर राइटिंग में इंटरेस्ट डेवलप करना चाहिए। हम लोग जब यंग थे, आपकी उम्र के थे, मैं तो इसी कॉलेज में पढ़ी हुई हूँ, हम लोग चिट्ठियाँ लिखते थे, चिट्ठियाँ आती थी तो संभाल के रखते थे। आप लोगों को याद होगा बहुत सारे गाने, बहुत सारे पोइट्री भी इस पर बनती थी, चिट्ठी आई है, डाकिया डाक लाया। And not only that, I still remember in the hostels, students used to wait for the postman ke ghar se chitthi aayegi and they used to snatch those letters. Similarly, when we see our soldiers on the border, they also anxiously used to wait for the letters because ghar se koi na koi khabar aayi hai. Those were the days. But jab se, I'm very sad to say, jab se ye mobile aaya hai, मोबाइल ने बहुत कुछ ख़त्म कर दिया, और सबसे बड़ी कैजुअलिटी जो हुई वो ये चिट्ठी लिखने की थी। अब लगता है कि हम बस वो इमोजीज और वो छोटे छोटे एसएप लिख के एंड गेट वेल सून का भी छोटा लिखकर व्हाट्सएप पे अपना काम चला रहे हैं, बट आप लोगों को नहीं मालूम कि जो एक चिट्ठी मिलने में, चिट्ठी लिखने में और चिट्ठी पढ़ने में आनंद है, वो किसी और चीज़ में नहीं है। I'm really thankful to the Postal Department of India for having this kind of an exhibition and choosing Miranda House for the curtain raiser. And I thank you all for coming to this program, and I really wish that you all go and visit Pragati Maidan and see this exhibition also. ये कार्यक्रम जो है Postal Department University of Delhi, जो कि अपने सेंटिनरी ईयर सेलिब्रेट कर रहा है, वहाँ के स्टूडेंट वेलफेयर वाले जो डिपार्टमेंट है और मिरांडा हाउस, तीनों मिलके इस प्रोग्राम को हम आगे ले जा रहे हैं। ये कर्टन रेजर है और प्रोग्राम जो है 11-13 प्रगति मैदान में होगा। तो इससे बहुत जो अच्छी बात है वो है कि फिलैटेली कलेक्शन यानी कि स्टैम्प कलेक्शन के बारे में स्टूडेंट्स को जानने को मिलेगा, और ये फिलैटेली कलेक्शन से नॉलेज बेस बहुत बढ़ेगा, और जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति
के बारे में जो बात कही जा रही है उसमें एजुकेशन की एक शिक्षा की एक अलग रूप निकल के आए, तो ये भी एक शिक्षा के रूप है जो आप स्टैम्प से जाने, देश के बारे में, विदेश के बारे में, नेचर के बारे में आप जानोगे, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। जो दूसरी इंपॉर्टेंट पार्ट है वो लेटर राइटिंग पे, ना कि ईमेल, ना कि व्हाट्सएप मैसेज, कि बैक टू लेटर राइटिंग, पोस्ट के थ्रू आप भेजो, तो उससे क्रिएटिव राइटिंग, इमोशनल कनेक्शंस, जो इतना मेंटल हेल्थ इश्यूज हो रहा है वो भी बहुत ख़त्म होगा अगर ये राइटिंग पे हम जोर देंगे। एज अ कॉलेज वी विल टेक इट फॉरवर्ड, और हम चाहेंगे कि ये एक जो लड़कियों की सेल्फ रिलायंस, जो मैंने कहा और मैं और एक बार कहती हूँ, आत्मनिर्भर भारत की, आत्मनिर्भर बेटी के लिए इस तरह की जो माहौल है, इस तरह के जो प्रोजेक्ट है, ये बहुत ज़रूरी है कि वो अपने देश के हर चीज़ों के साथ जुड़े, और लेटर राइटिंग और फिलेटली कलेक्शन उसका एक पार्ट है। तो पोस्टल डिपार्टमेंट का ये बहुत अच्छा पहल, और यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का जो ये पार्टनरशिप, और मिरांडा हाउस भी बहुत ऑनर्ड है इसके पार्टिसिपेट करने के लिए। हम लोग 10 साल के बाद राष्ट्रीय स्तर का फिलैटेलिक एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, हॉल नंबर 5, प्रगति मैदान, नई दिल्ली में, जो कि 11 से 15 फरवरी के बीच में होगा। इसको हम कहें तो जो डाक टिकट होते हैं ना, दो तरह के होते हैं, एक डाक टिकट जो सिंपल चिट्ठी पे लगते हैं, डेफिनेटिव बोलते हैं उसको हम लोग ऐसे, और एक डाक टिकट होता है जो कोमेमोरेटिव होता है, हम किसी चीज़ को मतलब मेमोराइज करते हैं, उसको प्रचार प्रसार करते हैं, इसको हम अम्बेसडर के रूप में ये चिट्ठियों के साथ दूसरे लोगों तक जाता है, दूसरे देशों तक जाता है। तो ये जो प्रदर्शनी है वो कोमेमोरेटिव स्टाम्प्स की प्रदर्शनी है, जो कि मैंने, जैसे अभी आपने सुना होगा, मैंने कहा कि ये दो चीज़ों को बेसिकली सेलिब्रेट करता है, बाद में उसके छोटे छोटे चीज़ें हैं। एक तो जो प्रकृति ने हमें दिया है पूरी दुनिया में, और हमारे देश में तो खासकर और डाइवर्सिटी के लिए हर तरह से विख्यात है, तो एक तो हम जो प्रकृति ने हमें दिया है, और जो डाइवर्सिफाइड हमारा कंट्री है और वर्ल्ड है, उसको हम छोटे से डाक टिकटों के माध्यम से उनकी स्टोरी, उनके फ़ोटो को एक जगह लेके आते हैं। दूसरा, जो मानव एज सच है, हम लोग सिविलाइज्ड हुए हैं, तो मानव एज सच ने जो आज तक अचीव किया है एक्स्ट्राऑर्डिनरी, उसको किसी भी फील्ड में है, उसको हम सेलिब्रेट करते हैं टिकटों के माध्यम से, उसको टिकटों को रंगारंग रूप में लेके आते हैं, ऑथेंटिक होता है उसके इन्फॉर्मेशन जो होते हैं, और एक छोटे से चीज़ में बहुत सारी सूचनाएं देने का प्रयास करते हैं हम टिकटों से। वो ये दो कैटेगरी के टिकट हैं, इनको फिर अलग अलग तरह से हम बांट सकते हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ा ये एरिया है और इसमें बहुत पैसे भी लगते हैं, तो लोग जो कलेक्टर्स बनते हैं वो एक पर्टिकुलर एरिया को स्पेशलाइज करते हैं, और उसमें वो सब जगह से, पूरी दुनिया से फ्रेंड बना के, पेन फ्रेंड बना के, पोस्ट क्रॉसिंग करके हम अपनी स्टाम्प दूसरों को देते हैं, दूसरे के स्टाम्प हम लगाते हैं, और जिनको जो इंटरेस्ट है, किसी को साइंस में इंटरेस्ट है, किसी को कल्चर में इंटरेस्ट है, किसी को आप देखेंगे फ्लोरा एंड फौना में इंटरेस्ट है, उसका वो कलेक्शन बनाते हैं। आज जो कार्यक्रम हुआ है वो हमने अमृत पैक्स का अनावरण समारोह किया है। अमृत पैक्स एक राष्ट्रीय स्तर की फिलैटलिक एग्जीबिशन है, आप इसे डाक टिकटों का महाकुंभ भी कह सकते हैं। ये 5 दिन की एग्जीबिशन है जो प्रगति मैदान हॉल नंबर 5 में 11 फरवरी से 15 फरवरी तक होगी, और इसके अंदर लगभग 1400 फ्रेम्स होंगी, जहां देश भर के सारे फिलैटलिस्ट अपनी एग्जिबिट्स को लगाएंगे, अपने फिलैटलिक कलेक्शन को लगाएंगे, और ये राष्ट्रीय स्तर की कॉम्पिटिशन है जहाँ के विजेता जो होंगे वो इंटरनेशनल लेवल पर अपनी एग्जिबिशन्स लगा पाएंगे। यहाँ पर सिर्फ फिलैटलिक एग्जीबिशन ही नहीं, साथ में हम कुछ पैनल डिस्कशंस कर रहे हैं, हम कुछ कल्चरल एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, जैसे कि पीयूष मिश्रा आने वाले हैं 13 तारीख को, 12 तारीख को शुजात खान आने वाले हैं, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा एक प्ले करवा रहा है ऑन पोस्ट ऑफिस रिटन बाय ठाकुर रविन्द्रनाथ टैगोर। सो यहाँ पर बच्चों के लिए बहुत कुछ सीखने को है, बहुत सारी गतिविधियाँ हैं, वर्कशॉप्स होंगी, DIY एक्टिविटीज़ होंगी जिसमें बच्चे इन्वॉल्व हो सकते हैं, देर बी लेटर राइटिंग वर्कशॉप्स विल दिल स्टार्ट लर्निंग अबाउट लेटर्स अगेन, सो देर इज़ something for everybody in it.